लड्डू और गुड्डू बहुत ज्यादा पोल्यूशन हो रहा है। सांस लेने में भी दिक्कत आ रही है, पता नहीं क्या हो गया मौसम को। हाँ, अब हर साल अक्टूबर नवंबर के महीने में ऐसा हो जाता है बहुत ज्यादा। और छाती जमी हुई है मेरी तो पूरी, आंखें भी जल रही हैं, पता नहीं कब सही हो गए। बहुत ज्यादा। साल दर साल ये पोल्यूशन बढ़ता ही जा रहा है। हाँ, क्या होगा अगर ऐसे ही चलता रहा तो।